क्या आप लोगों को पता है इनको चिंटू मिंटू क्यों बोलता हूं मैं आज आपको बिल्कुल क्लियर बताया जाएगा इनको चिंटू मिंटू बोलते क्यों है हम इन चिंटू मिंटू की हरकत इस टाइप की होती है अब सुनो एक छोटी सी घटना बताते है सबसे पहले एक बिल्कुल छोटी सी घटना मथुरा के ठाकुर बाके बिहारी मंदिर की मैदान पेटी की धनराशि गिनती के दौरान कैनरा बैंक फील्ड ऑफिसर अभिनव सक्सेना ने साढ़े नौ लाख रुपए चुरा लिए सीसीटीवी में उसकी है करतूत कैद हो गई पुलिस ने उसे दबोच लिया और उसकी जेब से सवा लाख रुपए से अधिक बरामद किए बाद में उसके द्वारा तीन दिन में चुराए आठ पॉइंट इक्कीस लाख रुपए भी बरामद कर लिए गए और उसको जेल में भेज दिया गया नाम क्या है अभिनव सक्सेना चिंटू उदान पेटी में अपनी मेहनत की कमाई चढ़ाते रहते हैं इनको चिंटू मिंटू बना के सक्सेना त्रिपाठी तिवारी पटवारी पता नहीं कौन कौन उस पैसे को लूटते रहते हैं ये तो थी पहली न्यूज अभी दूसरी न्यूज और भी ज्यादा धमाकेदार होगी तुम्हारे लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है ठीक है ना ये अपना मध्य प्रदेश में सरकार किसकी है किसकी सरकार आपको पता होगा वहां पर ना देव व्यापार की परमिशन मांगी जा रही है राम राज्य हिंद का बाकायदा पुलिस को लेटर लिख के राम राज्य के, के अंदर परमिशन मांगी जा रही है देव व्यापार की कौन सी दुनिया में लेकर जा रहे हो थ्री डबल सेवन की धारा इसलिए माफ की थी क्या तुमने कि तुम फिर ये गे प्रेडर, फलान पर प्रेडर चला दो अब आते हैं तुम्हारे जो असली जो चिंटू राष्ट्र का निर्माता है तुम्हारा व बाबा के व्यापारी बने हिंदू ग्राम के नाम पर एक हजार मकानों की कॉलोनी बनाएंगे पांच लाख में तो सिर्फ बुकिंग है एक मकान की पांच लाख में बुकिंग है अब सुनो ध्यान से तुम इसको पूरी बात को सुनो तब तुम्हारे थोड़ा बहुत समझ में आए तो बताना बाबा रामदेव के बाद अब कुमार कृष्ण शास्त्री भी रियल एस्टेट कारोबार से व्यापार में घुसने की तैयारी में जुटे हैं बाबा रामदेव ने जहां आयुर्वेद के नाम पर अपना कारोबार जमाया वहीं बाबा बागेश्वर हिंदुत्व के नाम पर अपनी दुकान खोलने की तैयारी में है हिंदू राष्ट्र की मांग करते करते बाबा बागेश्वर ने हिंदू ग्राम बनाने का ऐलान किया है जिसमें केवल हिंदू मकान ले सकते हैं धीरेन्द्र शास्त्री ने बाकायदा इसके लिए एक प्रोसर जारी किया जिसमें इस प्रोजेक्ट को लेकर सारी जानकारी दी गई बागेश्वर धाम के पास ही बन रहे इस मकान हिंदू ग्राम में एक हजार हिंदू परिवारों को बसाने की योजना है बागेश्वर धाम से आप ही वहां पर मकान का निर्माण किया जा रहा है पहली बार में लगभग पचास मकान तैयार किए जाएंगे हिंदू ग्राम में रहने के लिए पांच लाख रुपए एडवांस देने होंगे ग्राउंड फ्लोर के एक घर के लिए सत्रह लाख रुपए देने होंगे फर्स्ट फ्लोर के सोलह लाख सेकंड फ्लोर के पंद्रह लाख और अब इसमें एक सबसे इंटरेस्टिंग शर्त पता है क्या है अगर लगा रहा किसी ने मकान खरीद लिया वो चल बसा इस दुनिया से चला गया वो तो मकान बाबा के नाम पर हो जाएगा बड़े कमाल की शर्त है व्यापारी हो तो इनके जैसे हो नहीं तो ना होते ही खत्म हो जाए इसको तो व्यापार कहते हैं इस प्रोजेक्ट की खास बात यह है कि वह मकान बेच बेचे नहीं जा सकेंगे जो व्यक्ति निर्माण की लागत दे रहा है वह जीवन भर इस्तेमाल कर सकेगा मरने के बाद संस्था के काम आएगा मकान संस्था का हो जाएगा अगले किसी चिंटू को उसको फिर बेच दिया जाएगा अगले चिंटू को बेच दिया जाएगा अच्छा यह सब तो चल रहा था अब आते हैं के असली प्रोजेक्ट के ऊपर तुम्हारे को प्रोजेक्ट बताने बहुत जरूरी हो गए हैं अयोध्या में सेना की तेरह हजार एकड़ आरक्षित भूमि अडानी बाबा रामदेव और रविशंकर के नाम हो गई तुम्हारे को किसम उदा वकअफ बोर्ड वकअप बोर्ड भाई तीन तीन तलाक खत्म कर दे देखो कितना धारा तीन सौ सत्तर टा दी कितने चिंटुओं ने मकान लिया भाई जे के, के अंदर कितने चिंटुओं ने मकान लिया कितने चिंटुओं ने वहां शादी कर ली कोई बताएगा वकफ़ बोर्ड टूटो चाहे रहो हमारे को क्या मतलब वक्फ बोर्ड से क्या मतलब हमारे को रखो तोड़ो कुछ करो उसका कुछ करो हमारे को तो कोई मतलब नहीं लेकिन तुम्हारे को दिखा दे रो और गंजेब की कब्र खोदने लग जाते हैं कुछ काम नहीं होता तो भाई शिक्षा स्वास्थ्य रोजगार पर कभी बात होगी क्या या कभी नहीं होगी कभी बात नहीं होगी ना शिक्षा स्वास्थ्य रोजगार के ऊपर वकफ कानून का एक बड़ा मकसद ये है जमीन हथियार जैसे मित्रों को सौंपी जाएगी जब सेना की जमीन के साथ ये किया जा सकता है तो मुसलमान किस खेत की मूली हैं उन्हें तो जब चाहे डराया धमकाया जा सकता है इसलिए मुसलमान कहां पहुंच के सरदारों की शरण में पहुंच गए भाई हमारे को बचा लो हमारे को बचाओ ये हमारे को नहीं छोड़ेंगे ये पता ना कौन सा राष्ट्र कौन सा राष्ट्र दिखा रहे हैं और ये हमारी लुटिया डुबो रहे हैं लुटिया अभी तो और भी रहेगा थोड़ा सा कुछ क्योंकि बताना जरूरी है चलो इससे पहले भी एक बार एक घटना हुई थी यूपी के अंदर हाथरस के अंदर घटना हुई थी ना एक बेटी के साथ क्या किया गया था आज की लेटेस्ट घटना है वो लड़की सरेआम खुलेआम रो रही है आज दिन की सरेआम की घटना है ये उस लड़की के साथ छेड़छाड़ की दबंगों ने हिंदुओं ने लड़की वैसे तो हिंदू है लेकिन वो फिर निचली जातियों में आ जाती है फिर वो हिंदू में नहीं आती जैसे जाट हिंदू में नहीं आते ठीक है ना और जो जातियाँ वो हिंदू में नहीं आती हिंदू में सिर्फ एक ही जाति आती है मनुवादी वो जाति हिंदू है वो हिंदुओं ने उसके साथ छेड़छाड़ की उसके पापा ने पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट लिखा दी उसके बाप को पुलिस स्टेशन से बाहर निकलते ही गोलियों से भून दिया अब उस लड़की की कोई सुनवाई नहीं कर रहा क्यों क्योंकि वो दलित तो होगी अब अब वो हिंदू नहीं है वो दलित तो होगी फिर ये है तुम्हारा राम तुम्हारा हिंदू राष्ट्र सच्चाई कड़वी है लेकिन पूरी सुनते जाना प्यारे अभी इतनी जल्दी भागना नहीं है तुम्हारे को भागने का चांस कम ही दिया जाता है तुम्हारे को ही पता है अब तुम एक चीज और सुनना जो है पूरी दुनिया को डरा कर पैसा कमा रहा है ना उस ट्रंप के लिए अमेरिका की जनता क्या बोल रही है And others in the Republican White House. Millions of people, we now have confirmation from CNN and elsewhere, took part in these protests to take a stand against the Trump administration. I was at the one in DC. That one alone had over 100,000 people. We now have confirmation that there were others in America with more than 100,000 people as well. There were protests around the world in London, in Lisbon, in Portugal, and elsewhere. More than 1,400 protests across the world were scheduled and each one had anywhere from a few hundred people to over a hundred thousand people. There were people, millions of people literally mobilizing in the largest day of action against Donald Trump, definitely the second term, but really in the last, I don't know, six or seven years. This is a significant historic event, comes after Cory Booker's speech. I did a full breakdown of what I saw on the ground as a journalist on my Substack, linked to my bio. As always, follow along for all the news you need to know about. वहाँ पर ना पत्रकार होते हैं पत्र चाट नहीं होते वहाँ पर मीडिया होती वहाँ पर मंडियाँ नहीं होती खिंचाई कर देंगे वो सी एन एन अलगीर आरिए इतने बड़े बड़े ना वाशिंगटन पोस्ट डी सी ऐसी खिंचाई कर देंगे सौदा समझ में नहीं आएगा जितने लोगों की नौकरी खाई है ना उसकी डबल ले लेंगे ले वो डबल ले लेंगे ले नहीं तो ट्रम्प को बोलते हैं चल टाटा बाय बाय चलता अपने भाई यहाँ पे इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं किसी की इतना नहीं सुनते वो लोग क्योंकि वहाँ पर कानून का डंडा चलता है कानून का जोर चलता है वहाँ पर पब्लिक का जोर चलेगा वहाँ पर मिलियनों लोग अगर सड़कों के ऊपर आ रहे हैं ना तो उसका कोई तो कारण होगा कुछ तो कारण होगा उसका यहाँ पर आके दिखा दू ना चिंटू राष्ट्र चिंटू राष्ट्र दिखा अगर तुम्हारे को ऐसे बुरे तरीके से लुटिया जा रहा है तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा उसके बाद फिर भी देश में भागने की ओर लगी हुई है क्या सोच रहे हो तुम ये शस्त्री सुस्त्री ये मकान मकुन बेच कर पैसा कमा कर रहेंगे ना ना मेरे भाई वो तैतालीस करोड़ में नागरिकता दे रहा है ट्रम्प गोल्ड कार्ड गोल्डन वीजा दे रहा है वो वहां की नागरिकता दे देगा वो और इतने तो कमाई ले गए एक हजार एक चिंटू से बीस लाख लेंगे एक हजार चिंटू से बीस बीस लाख कितने हो गए आराम से लेके जाएंगे और दूसरी बात मकान भी फिर निकाह हो जाएगा मकान भी का हो जाएगा किसी को मिलेगा भी नहीं ये नहीं कि उसके बेटे के नाम हो जाएगा ना नहीं है ऐसा कुछ रूल तुम्हारी आंखें बिल्कुल बंद कर दी गई है अंधोगो आईना बेच रहा है बिल्कुल शरियाम बेच रहे मान के सच में जादूगर है भाई सच में जादूगर अपने देश में एक से बढ़कर एक जादूगर है रामदेव अपना व्यापार बैठा के बैठ गया हजारों करोड़ का व्यापार कर लिया ठीक है अब ये लिंग टू राष्ट्र चिंग टू राष्ट्र चिंग टू राष्ट्र करके पूरा राष्ट्र को चिंता में डालने के लिए इसने कर दिया अगर एक खालसा ग्राम बना दिया जाए तो आप लोगों की क्या राय है इसके बारे में अपनी राय रखना किराएगा रहे इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत सच्रीकाल वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों ऑफिशियल दीपक को जी चैनल बात और सच की करेंगे अब सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेदारी आप लोगों की है गज के आंखों वाह गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह